अब मैं जिन्हें आमंत्रित कर रहा हूँ, आप बहुत देर से कुछ लोग इतनी अच्छी गजलें पढ़ी जा रही थी उसके बाद भी लोग कहका लगा रहे थे। अच्छी बात है, हंसना बहुत ज़रूरी है और अच्छी बात है कि आज तो सामने जो लोग बैठे हैं सब मुस्कुराते लोग हैं, हंसते लोग हैं। पुष्किन साहब ने जो महफिल जमाई है बड़ी अच्छी है। पहली बार मैं नाम सुनो पुष्किन तो ऐसा लगता है मास्को वास्को के आसपास कहीं हो गए होंगे, बाद में पता चलता है कि प्रोडक्शन अपने अलीगढ़ का ही है। तो आपने अच्छी महफिल जमाई है। मैं इसके लिए एक ऐसे शायर को आमंत्रित करता हूँ जिसका आमद ही खुशी है, वो आ जाए तो महफिल में हंसी ठहाके मस्तियाँ, आप समझ गए हैं, पॉपुलर मेरठी साहब का स्वागत करिए जोरदार तालियों के साथ। आइए पॉपुलर साहब, क्या बात है, कितने लोग मुस्कुरा दिए आपको देख, बहुत अच्छे हैं। अरे पॉपुलर, अस्सलाम वालेकुम। बहुत खूबसूरत महफिल मुशायरा है, इसके लिए मैं हरीश भाई को और पुष्किन आगा साहब को और उनके सभी साथियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसमें अखलाक भाई हैं, मुबीन भाई हैं और फरहत चौधरी साहब हैं और बहुत अच्छी निज़ामत हमारे कुमार डॉक्टर कुमार विश्वास साहब कर रहे हैं और जिसकी सदारत माशाल्लाह हमारे राहत भाई, तो बहुत कीमती मुशायरा हो जाता है। बहरहाल मैं भी गज़ल के चंद अशआर कुछ सच्चाइयाँ आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मैं जब यहाँ आ रहा था तो मुझसे अखलाक भाई ने कहा था कि चार मिसरे ज़रूर पढ़िए, तो उनकी पसंद के चार मिसरे फिर मैं गजल की चंद अशआर देखें भाई। के इश्क में हम बन के उल्लू रह गए, इश्क में हम बन के उल्लू रह गए, अब तसव्वुर के किले भी ढह गए, उनके बच्चे हमको मामू कह गए। इश्क में हम बन के उल्लू रह गए, अब तसव्वुर के किले भी ढह गए, उनके बच्चे हमको मामू कह गए, दिल के अरमां आंसुओं में बह गए। गजल की चंद अशआर मुलाहिज़ा फरमाइए पुष्किन भाई, देखें जी भाई के देखें। लड़के गलत हैं और ना है लड़कियां गलत जी, लड़के गलत हैं और ना है लड़कियां गलत, कुछ बीवियां गलत हैं तो कुछ हैं मियां गलत। लड़के गलत हैं और ना है लड़कियां गलत, कुछ बीवियां गलत हैं तो कुछ हैं मियां गलत, और इल्ज़ाम दे रहा है रियाया को मुस्तकिल, इल्ज़ाम दे रहा है रियाया को मुस्तकिल, अपने को खुद समझता नहीं हुक्मरान गलत। इल्ज़ाम दे रहा है रियाया को मुस्तकिल, इल्ज़ाम दे रहा है रियाया को मुस्तकिल, अपने को खुद समझता नहीं हुक्मरान गलत, और तहजीब के तकाज़ों को तू जानता नहीं, तहजीब के तकाज़ों को तू जानता नहीं, दरअसल तेरा नाम है तहजीब खां गलत। तहजीब के तकाज़ों को तू जानता नहीं, तहजीब के तकाज़ों को तू जानता नहीं, दरअसल तेरा नाम है तहजीब खां गलत। और गालिब की शायरी पे मैं क्या तबसरा करूं, गालिब की शायरी पे मैं क्या तबसरा करूं, अल्फाज सब सकीले सरदे बयां गलत। गालिब की शायरी पे मैं क्या तबसरा करूं, अल्फाज सब सकील हैं तर्ज़े बयां गलत, और फालिस ज़दा है सारी गज़ल जब तो तेरी क्या कहूं, मिसरा तेरा दुरुस्त कहाँ है कहाँ गलत, मिसरा तेरा दुरुस्त कहाँ है कहाँ गलत, और देखें मिसरा तेरा दुरुस्त कहाँ है, और मैं उस हंसी को राह पे लाऊं तो किस तरह, वाह मैं उस हंसी को राह पे लाऊं तो किस तरह, जज्बा गलत ख्याल गलत और गुमा गलत, बहुत जज्बा गलत ख्याल गलत और गुमा गलत, और शिकवा तुम्ही से क्यों है ज़माने को पॉपुलर, वाह शिकवा तुम्ही से क्यों है ज़माने को पॉपुलर, अब तो कदम उठाता है हर नौजवान गलत, वाह शिकवा तुम्ही से क्यों है ज़माने को पॉपुलर, अब तो कदम उठाता है हर नौजवान गलत, और चंद अशआर और देखें। एक बीवी कई साले हैं खुदा खैर करे, अरशद भाई एक बीवी कई साले हैं खुदा खैर करे, खाल सब खींचने वाले हैं खुदा खैर करे, एक बीवी कई साले हैं खुदा खैर करे, खाल सब खींचने वाले हैं खुदा खैर करे, और मेरा ससुराल में कोई भी तरफदार नहीं, मेरा ससुराल में कोई भी तरफदार नहीं, उनके भी होंठों पे ताले हैं खुदा खैर करे, उनके भी होंठों पे ताले हैं,
खुदा खैर करे और देखें कि तन के वो उजले नजर आते हैं जितने यारो, कुमार भाई जी, तन के वो उजले नजर आते हैं जितने यारो, मन के वो उतने ही काले हैं। खुदा खुदा खैर करे। तन के वो उजले नजर आते हैं जितने यारो, मन के वो उतने ही काले हैं, खुदा खैर करो करे। और ऐसी तब्दीली तो हमने कभी देखी ना सुनी, ऐसी तब्दीली तो हमने कभी देखी ना सुनी, अब अंधेरे ना उजाले हैं, खुदा खैर करे। अब ऐसी तब्दीली तो हमने कभी देखी ना सुनी, अब अंधेरे ना उजाले हैं, खुदा खैर करे। और कूच आए यार का तय होगा सफर अब कैसे, कूच आए यार का तय होगा सफर अब कैसे, पाँव में छाले ही छाले हैं, पाँव में छाले ही छाले हैं, खुदा खैर करे। और शेर देखें कि क्या ताज्जुब है किसी रोज हमें भी डस लें, क्या ताज्जुब है किसी रोज हमें भी डस लें, सांप कुछ हमने भी पाले हैं, खुदा खैर करे। और क्या ताज्जुब है किसी रोज हमें भी डस लें, सांप कुछ हमने भी पाले हैं, खुदा खैर करे। और देखें कि हर वर्क पर है छपी गैर मुहज्जब तस्वीर, हर वर्क पर है छपी गैर मुहज्जब तस्वीर, कितने बेहुदा रिसाले हैं, खुदा खैर करे, कितने बेहुदा रिसाले हैं। हर वर्क पर है छपी गैर मुहज्जब तस्वीर, कितने बेहुदा रिसाले हैं, खुदा खैर करे। और पॉपुलर हाथ में कट्टा है तो बस्ते में है बम, पॉपुलर हाथ में कट्टा है तो बस्ते में है बम, बच्चे भी कितने जियाले हैं, खुदा खैर करे, बच्चे भी कितने जियाले हैं, खुदा खैर करे। और चंद कतात कुछ सच्चाइयां हमारे समाज हाजिर कर रहा हूँ, जमात फरमाइए। फिर एक छोटी सी नज़्म, फिर इजाज़त। ए हीरो कट रिक्शा वाले, जरा ठंडी सड़क से होले ओले ओले, ए हीरो कट रिक्शा वाले, जरा ठंडी सड़क से होले ओले ओले, मुद्दत से है एक तमन्ना मेरा यार दरीचा खोले, दिल मुझको मजनू का दिया है दोनों जहां के मालिक ने, जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले ओले ओले। ए कट रिक्शा वाले, जरा ठंडी सड़क से होले ओले ओले, दिल मुझको मजनू का दिया है दोनों जहां के मालिक ने, जब भी कोई लड़की देखूं मेरा दिल दीवाना बोले ओले ओले। और देखें महाराज भाई के बनावटी है ये मुस्कान इन हसीनों की, हसी पे इनकी कभी ऐतबार मत करना, पुलिस के डंडों ने समझाई है ये बात हमें, अमीर बाप की बेटी से प्यार मत करना। बनावटी है ये मुस्कान इन हसीनों की, हसी पे इनकी कभी ऐतबार मत करना, और पुलिस के डंडों ने समझाई है ये बात हमें, अमीर बाप की बेटी से प्यार मत करना। और ये चार मिसरे और देखें हरीश भाई के, ना तो कुछ गाने बजाने में मज़ा आता है और ना कुछ माल कमाने में मज़ा आता है, नाम खुजली का बुरा लगता है सबको लेकिन मुस्तकिल फिर भी खुजाने में मज़ा आता है, ना तो कुछ गाने बजाने में मज़ा आता है और ना कुछ माल कमाने में मज़ा आता है, नाम खुजली का बुरा लगता है सबको लेकिन मुस्तकिल फिर भी खुजाने में मज़ा आता है। और देखें कि रोज़ पिटता हूँ उनके अब्बा से, शिकवा कुछ जेरे लब नहीं आता, शिकवा कुछ जेरे लब नहीं आता, आप क्यों देखते हैं हैरत से इश्क बिन ये अदब नहीं आता, आप क्यों देखते हैं हैरत से इश्क बिन ये अदब नहीं आता। और था भला मजमा सितम भी सह गया, वाह, था भला मजमा सितम भी सह गया, हाँ मगर शायर का रुतबा ढह गया, झोंक में दारू की इतना बह गया, शेर था गालिब का अपना कह गया, था भला मजमा सितम भी सह गया, हाँ मगर शायर का रुतबा ढह गया, झोंक में दारू की इतना बह गया, रात दबिश पुलिस ने दी जी, जी जी, था भला मजमा सितम भी सह गया, हाँ मगर शायर का रुतबा ढह गया, झोंक में दारू की इतना बह गया, शेर था गालिब का अपना कह गया। और ये ना समझो फजूल है यारो, इश्क में सब कबूल है यारो, ये ना समझो फजूल है यारो, इश्क में सब कबूल है यारो, मेरा महबूब है अजीज मुझे चाहे गोभी का फूल है, मेरा महबूब है अजीज मुझे चाहे गोभी का फूल है यारो। देखिए बाद हजरात मुशायरा सुनने कम और अच्छी सूरतों को देखने ज्यादा तशरीफ लाते हैं,
ये देखें चार मिसरे पुष्कर भाई जी, कि मेरे ज़ौके अदब को देर में आराम आएगा, मेरे ज़ौके अदब को देर में आराम आएगा, कहीं पिछले पहर तक शायरा का नाम आएगा। अभी तो सिलसिला है शायरों की बेनवाई का, सुराही आएगी खुम आएगा तब जाम आएगा। मेरे ज़ौके अदब को देर में आराम आएगा, कहीं पिछले पहर तक शायरा का नाम आएगा। अभी तो सिलसिला है शायरों की बेनवाई का, सुराही आएगी खुम आएगा तब जाम आएगा। भाई तब जाम आएगा, भाई जाम की विदात मिल रही है। ये है सच के नेक नियत कभी थी ना है ना होगी। अर्शद भाई जी, ये है सच के नेक नियत कभी थी ना है ना होगी, मेरे काम में शराफत कभी थी ना है ना होगी, मेरे काम में शराफत कभी थी ना है ना होगी, मुझे नाज अपने फन पर कि मैं जेब काटता हूँ, मुझे मांगने की आदत कभी थी ना है ना होगी। वही बहुत अच्छा है, सच के नेक नियत पॉपुलर साहब क्या बात है भाई, यह है सच के नेक नियत कभी थी ना है ना होगी, मेरे काम में शराफत कभी थी ना है ना होगी, मुझे नाज अपने फन पर कि मैं जेब काटता हूँ, मुझे मांगने की आदत कभी थी ना है ना होगी। और देखेंगे सच है कि आदमी की है इज्जत खुदा के हाथ जी, सच है कि आदमी की है इज्जत खुदा के हाथ, पछताए मेरे घर में जरा सा बड़ा के हाथ, चार ईंटे उनके कांधे पे एक साथ गिर पड़ी, अंगड़ाई भी वो लेने ना पाए उठा के हाथ। सच है कि आदमी की है इज्जत खुदा के हाथ, पछताए मेरे घर में जरा सा बड़ा के हाथ, चार ईंटे उनके कांधे पे एक साथ गिर पड़ी, अंगड़ाई भी वो लेने ना पाए उठा के हाथ। और देखें कहते के कैसा हैरतनाक तकनीकी जमाना आ गया, अच्छा यूं लगा जैसे के कचरे में समंदर भर दिया। हाँ। मेरी सासू मावी हैं कैसी गजब की साइंटिस्ट, रोज फटने वाला बम मेरे हवाले कर दिया। कैसा मुश्किन भाई, कैसा हैरतनाक तकनीकी जमाना आ गया। हरीश भाई कैसा हैरतनाक तकनीकी जमाना आ गया, यूं लगा जैसे के कतरे में समंदर भर दिया, और मेरी सासू माँ भी हैं कैसी गजब की साइंटिस्ट, रोज फटने वाला बम मेरे हवाले कर दिया। और देखें कि रुख पर क्रीम आंख में काजल बदन है फूल, रुख पर क्रीम आंख में काजल बदन है फूल, वो मेरे बस की है ना तुम्हारे ही बस की है, 17 बरस की बेटी थी जिस माँ की पिछले साल, उस माँ की उम्र आज भी 16 बरस की है। रुख पर क्रीम आंख में काजल बदन है फूल, वो मेरे बस की है ना तुम्हारे ही बस की है, 17 बरस की बेटी थी जिस माँ की पिछले साल, उस माँ की उम्र आज भी 16 बरस की है। परसों तुम अपने मोहल्ले में थी तौकीर के साथ, परसों तुम अपने मोहल्ले में थी तौकीर के साथ, कल तुम्हें देखा था मैंने किसी तनवीर के साथ, मैं पुलिस में हूँ पकड़ता हूँ हर एक मुजरिम को, तुमको मैं घर से उठा लाऊंगा जंजीर के साथ, तुमको मैं घर से उठा लाऊंगा जंजीर के साथ। और ये देखें चार मित्रे कि हमारे हाथ का कंगा भी देख लें साहब, है इंतजार में कब जुल्फ की गिरा खोले। हमारे हाथ का कंगा भी देख लें साहब, है इंतजार में कब जुल्फ की गिरा खोले, बुला रहे हो जो गैरों को हाथ दे देकर, जो हम करीब में पहुंचे तो आख थू बोले। हमारे हाथ का कंगा भी देख लें साहब, है इंतजार में कब जुल्फ की गिरा खोले, और बुला रहे जो हो गैरों को हाथ दे देकर, जो हम करीब में पहुंचे तो आख थू बोले। और देखेंगे बाहर शन्नो अंदर बन्नो, घात लगाए रहती हैं, अच्छा गिरता है हर रोज पलस्तर अंदर भी और बाहर भी, बाहर झाड़ू अंदर बेलन, मेरी ताक में रहते हैं, शोर मचा है मच्छर मच्छर अंदर भी और बाहर भी, शोर मचा है मच्छर मच्छर अंदर भी और बाहर भी। और ये देखें चार मिसरे कि तुम्हें लेकर चले आए हैं हम शहरे खामोशा तक, तुम्हें लेकर चले आए हैं हम शहरे खामोशा तक, किराए की सवारी है चलो उतरो चलो उतरो। ये अच्छा है,
तुम्हें लेकर चले आए हैं हम शहरे खमोशा तक, किराए की सवारी है, चलो उतरो चलो उतरो, गरीबों को रुलाया मुद्दतों तक भूख से तुमने, ये गद्दी अब हमारी है, चलो उतरो चलो उतरो, ये गद्दी अब हमारी है, चलो उतरो चलो उतरो। और देखें दो चार कते क्योंकि वक्त भी काफी हो जी भाई है। जी भाई, और एक छोटी थी ना जी नया तो पढ़ना है कुछ? हाँ पढ़िए पढ़िए पढ़िए, बस दो तीन कते। कुमार भाई की फरमाइश है कि रात में छम्मों के कोटे पर पुलिस ने दी दबिश, मन चलों की भीड़ से कैसा समा बनता गया, अपना कल्लन तो सियाना था निकल भागा, मगर लोग हाथ आते गए और कारवा बनता गया। रात में छम्मों के कोठे पर पुलिस ने दी दबिश, मन चलों की भीड़ से कैसा समा बनता गया, अपना कल्लन तो सियाना था निकल भागा, मगर लोग हाथ आते गए और कारवा बनता गया। हाय उस मेले में तुम ही नहीं खोए हम भी, हाय उस मेले में तुम ही नहीं खोए हम भी, फिर जरा देर को दिल खोल के रोए हम भी, दो मिनट बाद कोई और मिली मेले में, उसको घर लाके तब आराम से सोए हम भी। हाय उस मेले में तुम ही नहीं खोए हम भी, फिर जरा देर को दिल खोल के रोए हम भी, दो मिनट बाद कोई और मिली मेले में, उसको घर लाके तब आराम से सोए हम भी। और ये देखें कि रात जब मेरे घर में वो आया, रह गई लाज पारसाई की, रात जब मेरे घर में वो आया रह गई लाज पारसाई की, दोनों ईंटें तलाश करते रहे, तीन टांगे थी चारपाई की, दोनों ईंटें तलाश करते रहे, तीन टांगे थी चारपाई की, और क्या चीज रह गई है क्या जोड़ लो घटा लो, क्या चीज रह गई है क्या जोड़ लो घटा लो, दिली कहाँ पे रखूं लो छीन लो छिना लो, छिना लो क्या भाई कमाल है कि क्या अर्शद भाई, क्या चीज रह गई है क्या जोड़ लो घटा लो, दिल ही कहाँ पे रखूं लो छीन लो छिना लो, इस इश्क ने तुम्हारे साधु बना दिया है, नहकर भी छोड़ना मत बनियान भी उठा लो। जिंदाबाद पवनर भाई। ओहो नहकर हरीश भाई कि क्या चीज रह गई है क्या जोड़ लो घटा लो, दिल ही कहाँ पे रखूं लो छीन लो छिना लो, इस इश्क ने तुम्हारे साधु बना दिया है, नहकर भी छोड़ना मत बनियान भी उठा लो, और हर हसीना के गमों से आशना मैं ही तो हूँ, आजकल हंसने हंसाने की दवा मैं ही तो हूँ, हर किसी से पूछते रहता हूँ हंस हंसकर मिजाज, होशियारों की गली में बावला मैं ही तो हूँ, होशियारों की गली में बावला मैं ही तो हूँ। और दो तीन खतों की फरमाइश है फिर उसके बाद इजाज़त कि देखें बशीर बदर साहब का बहुत मशहूर शेर है कि जिंदगी तूने मुझे कब्र से कम दी है जमीन, पाँव फैलाऊं तो दीवार में सर लगता है, तो मैंने इसको तजमीन किया है, एक मिसरा उनका है तीन मेरे हैं कि कितनी कंजूसी पे आमादा है ससुराल मेरी, कितनी कंजूसी पे आमादा है ससुराल मेरी, रात की बात बताते हुए डर लगता है, ऐसे कमरे में सुला देते हैं साले मुझको, पाँव फैलाऊं तो दीवार में सर लगता है, पाँव फैलाऊं तो दीवार में सर लगता है, और रहा करता है खटका जाने क्या अंजाम हो जाए, खबर ये आम हो जाए तो फिर कोहराम हो जाए, मोहब्बत हो गई है डाकू सुल्ताना की बेटी से, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए, न जाने किस गली में जिंदगी की शाम हो जाए, और फिर कोई नया नाच नचाने के लिए आ, कुछ देर मुझे उल्लू बनाने के लिए आ, इतवार की छुट्टी भी है फुर्सत से हूँ मैं भी, ठहंगई सही कुछ तो दिखाने के लिए आ, ठहंगई सही कुछ तो दिखाने के लिए आ। और देखें एक कते की और फरमाइश थी, अच्छा हाँ हाँ जी देखिए एक बहुत मशहूर शेर है कि अपनी खुशी से आए ना अपनी खुशी चले, लाई हयात आए कजा ले चले चले, हयात कहते हैं जिंदगी को कजा मौत को। अब समाज फरमाइए कि वक्ते निकाह हम भी थे दूल्हा बने हुए, वक्ते निकाह महराज भाई, वक्ते निकाह हम भी थे दूल्हा बने हुए, बुलवाया औरतों ने सलामी के वास्ते, हम रुखसती के वक्त यही कह के चल पड़े, लाई हयात आए कजा ले चले चले,
हम रुखसती के वक्त यही कह के चल पड़े, लाई लाई हयात आए कदा ले चली चले। और एक छोटी सी नज़्म, इसकी फरमाइश भी है, इसका उनवान है मुल्ला जी की बीवी का जवाब कि चौथी शादी करके मुल्ला जी बहुत शादा हुए, अपनी किस्मत की बुलंदी देखकर नाजा हुए, न्यू जवानों की तरह लाए दुल्हन को साथ में, आ गई हो जैसे सुल्ताना कहीं की हाथ में। पहले ही दिन सारे घर का जायजा उसने लिया, अपने शौहर की नजर का जायजा उसने लिया, 4 किले खास कमरे में नजर आए उसे, 3 किलों पर दुपट्टे भी नजर आए टंगे। मुल्ला जी से उसने पूछा, ये दुपट्टे किसके हैं, यह है किस किस की निशानी आती है किसके हैं। मुल्ला जी ने यूं दिया उसके सवालों का जवाब, ऐ मेरी प्यारी दुल्हन, ऐ आफ्ताब ओ महताब, बेगमाते साबिका जो इस जहाँ से उठ गई, ये दुपट्टे हैं उन्हीं की यादगारें दिलनशीं, जब तुम इस दुनिया से उठ जाओगी है जाने जहाँ, तब तुम्हारा भी दुपट्टा टांग लूंगा मैं यहाँ, जब तुम इस दुनिया से उठ जाओगी है जाने जहाँ, तब तुम्हारा भी दुपट्टा टांग दूंगा मैं यहाँ। बोली बेगम, मौत के पंजे में शोहर आएगा, अब दुपट्टे का नहीं टोपी का नंबर आएगा। वाह, अब दुपट्टे का नहीं टोपी का नंबर आएगा। एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिएगा। वाह।